क्या आपको पता है कि आपके आसपास खड़े ये पेड़ असल में बातें करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर चीखते भी हैं? जी हाँ, ज़मीन के नीचे जड़ों का एक गुप्त नेटवर्क होता है जिसे वैज्ञानिक वुड वाइड वेब कहते हैं। ये बारीक फंगस के जरिए आपस में जुड़े होते हैं। जब किसी एक पेड़ पर कीड़े हमला करते हैं तो वो डरकर चुप नहीं बैठता। वो जड़ों के इस जाल से केमिकल सिग्नल्स भेजता है जो दूसरे पेड़ों के लिए एक खतरे की घंटी की तरह होते हैं। यही नहीं, बड़े पेड़ इस नेटवर्क का इस्तेमाल अपने नन्हे पौधों को खाना और पोषण भेजने के लिए भी करते हैं। ये बिल्कुल एक परिवार की तरह एक दूसरे का ख्याल रखते हैं।